दोस्तों आज का हमारा डेली सफ़र कोड है। डेली सफ़र कोड में जाने के बाद हमारा स्टेबल है। स्टेबल के लिए एस का हम डालेंगे डॉट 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 और उसके बाद टी का डालेंगे डैश और उसके बाद है ए का डॉट डैश और उसके बाद है पी का डैश डॉट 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 और उसके बाद है एल का डॉट एल डॉट। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। डॉट और ई का है सिर्फ डॉट। यह स्टेबल हो गया। दी टेक दी प्राइस, इसको ओपन करेंगे। हमारा डेली साइफर कोड